हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो जैसा कि आप थंबनेल में देख सकते हैं, JOIT 817 टाइपिंग रिजल्ट यस फ्रेंड्स आ गया है। सो कॉन्ग्रेचुलेशन ऑल ऑफ यू। सो अब इसका वैल्यूएशन शेड्यूल होएगा, तो डिटेल में देखेंगे हम पूरी वीडियो। तो वीडियो पर बने रहे। बट उससे पहले अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाए, और जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो उसके सामने जो ऑल नोटिफिकेशन बटन होता है उसको भी प्रेस करें, ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करूँगा क्योंकि PDF थोड़ी बड़ी है। एक एक नंबर दिखेंगे इसमें। तो यहाँ पे देखिए PDF खुल रहा है, पेशेंस बना रखे। देखिए, HP स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर टुडे डिक्लेयर द रिजल्ट ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट कंडक्ट 14/7/21 टू 26/8/2021 एंड 1/2/2022 टू 24/2/2022 2/3/2022 टू 22/6/2022 फॉर द रिक्रूटमेंट ऑफ 1867 पोस्ट। जनरल अनरिजर्व की 700 थी, और जनरल EWS की 261, जनरल वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर की 24। वो आपको सबको पता ही है, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। तो यहाँ पे देखिए इन्होंने अब अपने अपने रोल नंबर चेक कर लीजिए। पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या वीडियो को पॉज कर लीजिए। 817-00087 से लेकर 817-0045-73 तक। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट PDF पे हम, जिनका जिनका टाइपिंग टेस्ट निकला है। थोड़ा मैं इसको ये करता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो देखने में। अगर आपको वीडियो देखने में तो अपना मतलब पिक्सल बढ़ा ले वीडियो का। तो यहाँ पे देख लीजिए 817-0054-84 से लेकर और 817-027 194 तक इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। कोई PDF डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट PDF 16 PDF है। तीसरे पे चलते हैं 817-027-245 से लेकर 817-042-038 तक। नेक्स्ट PDF है 817-042-076 से लेकर 817-055-891 तक। उसके बाद है 817-055-908 से लेकर 817-070-349 तक। नेक्स्ट PDF है 817-070-508 से लेकर 817-083-49 तक। नेक्स्ट PDF है 7वां 817-083-516 से लेकर 817-101-620 तक। उसके बाद नेक्स्ट PDF 817-101-632 से लेकर और 817-11-9752 तक। नेक्स्ट PDF है आपका 817-12-0092 से लेकर 817-13-76-34 तक। नेक्स्ट PDF है आपका 817-13-76-42 से लेकर 817-15-0062 तक। पॉज कर ले वीडियो को, आराम से अपने रोम पर देख लीजिए। और नेक्स्ट PDF है 11वां हमारे पास 817-15-0064 से लेकर 817-16-0619 तक। उसके बाद है 817-16689 से लेकर 817-17-14006 तक। नेक्स्ट PDF है आपका 13वां 817-17-15-71 से लेकर 817-18-84-36 तक। उसके बाद है 817-18-84-95 से लेकर 817-2060 तक। उसके बाद है 817-2066 से लेकर 817-21-1974 तक। नेक्स्ट लास्ट PDF नोटिस द 3 कैंडिडेट बेरिंग रोल नंबर 817-75-2121 817-102-613 एंड 817-15-0145 who are exempted by the commission from typing skill test have also been shortlisted for further selection process। तो इनके रोल नंबर भी दिए गए हैं। 3 कैंडिडेट के अपने नंबर चेक लिए। तो 4335 कैंडिडेट का मतलब टाइपिंग टेस्ट निकल चुका है। तो अब इसमें से 1300 कैंडिडेट का सिलेक्शन होएगा। तो आप देख सकते हैं जो आपका 15 मार्क्स वैल्यूएशन प्रोसेस है विद रिस्पेक्ट टू द सक्सेसफुली कैंडिडेट विल बी कंडक्ट विद रेफरेंस अगस्त 2022 टू 31 अगस्त 2022 इन द प्रीमिस ऑफ HP हमीरपुर बोर्ड के ऑफिस में होगा 10 बजे से। तो याद रखें 1 अगस्त है। तो आज हो गया 1 जुलाई का है नोटिस मतलब, और एक महीने बाद आपका इवैल्यूएशन शेड्यूल स्टार्ट हो जाएगा। तो कॉन्ग्रेचुलेशन ऑल ऑफ यू, क्योंकि बहुत लंबा इंतजार खत्म हुआ। सो 4300 ये देख लीजिए 35 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है। तो फ्रेंड्स, ये था एक नोटिफिकेशन JOIT 817 से रिलेटेड। अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाए एंड सपोर्ट करें। थैंक यू सो मच, हैव अ गुड डे।